اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مہشابان ہمارے ساتھ اپنی سعادتوں سمیت جاری و ساری ہے. جس طرح ماہ رجب میں ہمیں بہت ساری ولادتوں کی خوشخبریاں ملتی ہیں، اسی طرح اس ماہ شعبان میں بھی بہت ساری خوشخبریاں ولادتوں کے حوالے سے ہمارے سامنے موجود ہیں. اور سب سے بڑی خوشخبری زمانے کے امام مہدی علیہ السلام کی ولادت کی خوشخبری کہ جو 15 شعبان کو اس دنیا میں تشریف لائے، اور اسی سبب ہم دیکھتے ہیں کہ تمام عالم اسلام میں بلا شرکت غیر خوشیاں منائی جاتی ہیں. بس فرق یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو امام کی ولادت کا معلوم ہے اور اس بنا پر خوشی مناتے ہیں، اور کچھ لوگ ولادت کی خبر سے بے خبر خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں. لیکن علامات وہی ہیں خوشیاں منانے کی. جب ان سے پوچھا جائے کہ حلوے اور فائرنگ، تو کسی کی ولادت بھی پر ہوا کرتے ہیں، حلوے پکانا یا منہ میٹھا کرنا اور فائرنگ کرنا، تو وہ اس کو درک نہیں کر پاتے. تو ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہمیں معلوم ہے 15 شعبان کی کیا فضیلت ہے. ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہمارا امام زندہ ہے. اس غیبت کے دور کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی جا چکی ہیں، کی جا رہی ہیں. بہت ساری باتیں ہدایات کی صورت میں، آیات و روایات میں اظہر من الشمس ہیں. جہاں یہ عرصہ غیبت ہمارے لیے خوشیوں کی نوید ہے کہ بس اب اس کے بعد کچھ نہیں سوائے ظہور امام کے، وہاں پر ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ یہ دور وہ خطرناک ترین دور ہے کہ جس میں مومنین کا ایمان متزلزل ہو جائے گا. یعنی ان لوگوں کا ایمان کہ جو امام پر یقین رکھتے ہیں، جو امام کی غیبت پہ یقین رکھتے ہیں، لیکن غیبت کے طولانی ہونے کی وجہ سے اور آزمائشوں مشکلات کی وجہ سے ان کا ایمان ان کے ہاتھ سے چلا جائے گا. سب سے پہلے تو مقدماتی گفتگو کہ یہ موضوع ہمارے لیے کیوں اہم ہے. اور موضوع کیا ہے؟ غیبت مہدی، اشکالات اور اس کے جوابات. غیبت مہدی، اشکالات اور اس کے جوابات. کیا کیا اشکالات ہیں، کیا کیا سوالات ہیں، انشاءاللہ مرحلہ وار ان کو ہم طے کریں گے. لیکن ذہنوں کو آمادہ کرنے کے لیے پہلے کہ یہ موضوع کیوں اہم ہے. روایتوں میں ہمیں ملتا ہے کہ ایک دفعہ ہمارے چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام، کے پاس ان کے اصحاب ملنے کے لیے آئے تو دیکھا امام گریہ و زاری میں مصروف ہے، اور اتنا زیادہ گریہ و زاری میں مصروف ہیں کہ ان کو اپنے اصحاب کے آنے کا معلوم ہی نہیں چلا. کچھ دیر کے بعد
जब उनके गिरिये में कमी आई तो उनके असहाब ने उनसे पूछा कि या इमाम, क्या वजह है कि आप गिरिया उजारी में मसरूफ़ हैं। इमाम ने जवाब दिया कि मैंने अभी अभी किताब जफर में क़यामत तक के हालात का मुशाहिदा किया, तो मैंने आखिरी ज़माने में इमाम की गैबत के हवाले से वाक़यात को देखा और उन वाक़यात में मेरे ऊपर ईमान लाने वाले, हमारी विलायत में रखने वाले, ईमान रखने वाले वालों पर आजमाइशों और मुसीबतों को देखकर मैं परेशान हो गया। और मैंने ये भी देखा कि आखिरी ज़माने में हमारे ऊपर ईमान रखने वाले मोमिनीन अपने ईमान से मुतजलजल हो जाएंगे। बस इस मुशाहिदे ने मुझे गिरिया हुजारी पर मजबूर कर दिया। आप देख लीजिए, ये वही ज़माना है, ज़माना गैबत, कि जिसमें इमाम हमारे ईमान के हवाले से फ़िक्रमंद हैं कि मेरे चाहने वालों का ईमान कहीं मुतजलजल ना हो जाए। उनका ज़हूर और उनकी मदद और उनके लिए तैयारी तो बहुत दूर की बात है कि इमाम हमसे क्या चाहते हैं। अभी आपने दर्स सुना और इससे पहले भी कई दर्स आप सुन चुके हैं कि इमाम हमसे क्या चाहते हैं और इंतज़ार किसे कहते हैं, हमारी ज़िम्मेदारी क्या है। लेकिन पहले तो आप इमाम की गैबत पर ईमान तो लाएँ कि वाकई इमाम गैबत में है और मौजूद हैं, हम उनसे इस्तिफादा कर रहे हैं और वो ज़हूर करेंगे। उसके बाद तैयारी कैसे की जाए, इंतज़ार कैसे किया जाए, ज़िम्मेदारियों को कैसे निभाया जाए। तो एक बात, एक नुक्ता मुकदमाती हवाले से कि ये दौरे गैबत जिसमें हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कितना इम्पॉर्टेंट है कि हमारे छठे इमाम तक परेशान हैं, फ़िक्रमंद हैं, गिरिया उजारी में मसरूफ़ हैं कि मेरे शियों का ईमान कैसे बचेगा। एक बात, ये मौजू क्यों है, मैं दूसरा मुकदमाती नुक्ता कि शेख सदूक, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो इमाम की दुआ से पैदा हुए, फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं खाने काबा का तवाफ़ कर रहा हूँ। तवाफ़ के अख्ताम पर मैंने देखा कि इमाम ज़माना खाने काबा के दरवाज़े पर खड़े हैं। मैं भागा भागा उनके पास गया और उनका हाथ चूमा। इमाम ने मुझसे कहा कि तुम हमारी गैबत के बारे में कोई किताब क्यों नहीं लिखते। तो शेख सदूक ने कहा मैंने लिखी तो है। तो इमाम ने कहा नहीं, हमारा मकसद है ऐसी किताब लिखो कि जिसमें गुज़िश्ता अंबिया की गैबत का तस्किरा हो। और फिर ये कह के इमाम गायब हो गए। और उसके बाद शेख सदूक की आँख खुली और फजर तक वो गिरिया उजारी में मसरूफ़ रहे और उन्होंने ये तहैया किया कि अब मैं ऐसी किताब लिखूंगा जिसमें फ़लसफ़ा गैबत मेहदी का तस्किरा हो और गुज़िश्ता अंबिया की गैबत का उसमें ज़िक्र हो। चनाचा उन्होंने किताब लिखी कमालुद्दीन व इत्मामुन निअमा। किताब इंटरनेट पे मौजूद है, इंग्लिश में ट्रांसलेशन भी मौजूद है। इसका ख़ुलासा फ़लसफ़ा गैबत मेहदी के नाम से इंटरनेट पे ziyarat.com पे आपको मिल जाएगा। ख़ुलासा है ये किसका, कमालुद्दीन व इत्मामुन निअमा का ख़ुलासा है, उर्दू में तर्जुमे की सूरत में तलखीस जिसे कहते हैं, फ़लसफ़ा गैबत मेहदी। ये ख़ुद ख़ुलासा 350 सफ़ात पर मुश्तमिल है। शेख सदूक ने तकरीबन 300 किताबें लिखी हैं जिनमें से फ़कत चंद किताबें, कहते हैं कि बस 20 किताबें हमारे पास मौजूद हैं, बाकी 280 किताबें ज़ाया हो चुकी। और जो 20 किताबें हैं उनके भी तर्जुमे ऐसे हुए हैं जैसे नहीं हुए, जैसे होने चाहिए थे। इसके अलावा ख़ुद अल्लामा हिल्ली के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने 500 किताबें लिखी, उन किताबों में भी फ़कत 20% किताबें मौजूद हैं। शेख मुफीद ने 200 किताबें लिखी जिसमें चंद किताबें मौजूद हैं। इब्ने क़ौलविया ने भी कई किताबें लिखी, फ़कत एक किताब कामिलुज़ ज़ियारात मौजूद है। आप बताइए कि जब इन उलमा की तमाम किताबें मंजर आम पर आ जाएं, खुदा करे कि आ जाएं, तो फिर कितना इल्म में इजाफ़ा होगा,
हकीकत तक पहुंचना कितना आसान होगा और ईमान में इजाफा कितना आसान हो जाएगा। लेकिन अफसोस तो इस बात का है कि जो किताबें मौजूद हैं उनको पढ़ने वाले नहीं। 500 किताबें शेख सदूक ने लिखी हैं तो क्या हमने 500 किताबें पढ़ी हैं? क्या हमने 500 सफात पर मुश्तमिल वो किताब पढ़ी है? अगर पढ़ी है तो क्या उसका मतन हमारे जहन में महफूज है? तो उल्मा ने किताबें लिख दी, उनमें से कितनी अक्सरियत किताबों की ज़ाया हो चुकी, उनकी रूह अबर में कितनी बेचैन होगी कि हमने कितनी मुश्किल से किताब लिखी जिस ज़माने में किताबों को हासिल करना जीवे शीर गिलाने के मुतरादिफ था। अब तो इंटरनेट पे एक क्लिक पे तमाम लाइब्रेरी, पूरी लाइब्रेरी आपके लैपटॉप पे मौजूद है, आप उसको लेके टैबलेट की फॉर्म में घूम सकते हैं, बल्कि मोबाइल में आप पूरी लाइब्रेरी लेके घूम सकते हैं। लेकिन इन किताबों को पढ़ने वाला, इनको समझने वाला, उस पर अमल करने वाला, उसको फैलाने वाला बहुत कम जो है वो अफराद ऐसे रह गए। ये दूसरी वजह कि ये मौजू क्यों अहम है कि किताबें नहीं अवेलेबल, जो किताबें अवेलेबल हैं उनको पढ़ने वाला कोई नहीं और उनको फैलाने वाला कोई नहीं। वो अभी नीचे डॉक्टर हाफिज़ से ही बात हो रही थी कि बातें तो वही पुरानी हैं, वालिदैन की जो है वो इज़्ज़त करो, कुरान पढ़ो। तो हदीस जहन में आई कि जब इंसान उन बातों पर अमल करता है जो उसको मालूम है तो अल्लाह ताला उनको उन बातों का इल्म दे देता है जो उसको नहीं मालूम। तो पहले आप इन बातों पे तो अमल करें, इसको इन बातों को बार बार इसीलिए बतलाया जा रहा है, पुरानी बातों को अमल ही नहीं हो रहा होगा तो फिर हम आके आगे की बात करेंगे, फिर आपको अखलाकियात और इरफानियात की मंजिल पे इंशाल्लाह लोग लेके जाएंगे। दूसरी बात या दूसरा नुक्ता या दूसरी वजह कि ये मौजू हमारे लिए क्यों अहम है। अब जो ये सब तो एक नज़रियाती थ्योरेटिकल बात है, अब आप ये पूछेंगे सर कोई सबूत दें, कोई प्रूफ दें, प्रैक्टिकल कोई मिसाल बताएं कि गैबत के हवाले से लोग इनहराफ का शिकार हो गए या दीन से निकल गए। हमारे लिए तो कोई ऐसा मसला नहीं है, इमाम गैबत में यहाँ है, हम मानते हैं और हम उनको जो है अपना बारवा इमाम मानते हैं और उनका इंतज़ार कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग और जिनका ईमान हमारे ईमान से भी ज़्यादा था लेकिन बस इसे कहते हैं एक शक के आने पर बहक गए। सबसे पहले अब तीसरी वजह सुनिए इस मौजू के अहम होने की। पहली वजह हमने बताई छठे इमाम का गिरिया, दूसरी वजह इस मौजू के अहम होने की गैबत मेहदी की कि नायाबी किताब, वो किताबें मौजूद नहीं हैं जिनमें से हकायक को दर्क किया जाए और जो किताबें मौजूद हैं उनकी जो है बेकदरदानी करने वाले कितने लोग हैं। तीसरी वजह वो चंद मिसालें जिनसे आप समझ सकते हैं कि गैबत इमाम अगर सही तौर पे ना समझा जाए तो इंसान किस तरह इन्हराफ का शिकार होगा। इमाम अली के बाद इमाम हसन, इमाम हसन के बाद इमाम हुसैन, चौथे इमाम को मानने से पहले लोगों ने, कुछ लोगों ने मोहम्मद हनफिया की तरफ रुख किया और कहा कि ये इमाम है, उनकी शहादत पे कहा कि ये गैबत में चले गए, बाकायदा एक फ़िरका बना डाला। यानी जिसकी गैबत मजकूर नहीं उसकी गैबत को मान लिया गया, उसकी मिसालें पहले सुन लीजिए। तो मोहम्मद हनफिया ना इमाम थे ना उनकी गैबत का कोई तस्करा, उनको इमाम भी मान लिया गया, उनको गैबत भी मान लिया गया, बाकायदा एक फ़िरके की बुनियाद रखी गई और इस फ़िरके का नाम था केसानिया। फिर छठे इमाम की कोई गैबत का कोई तस्करा, कहीं रिवायत और कोई इशारा नहीं मिलता और लोगों ने जब देखा कि बनू उमैया बनू अब्बास लड़ाई में मसरूफ़ हैं, छठे इमाम जो है अपना मदरसा खोल के खामोशी से पढ़ा रहे हैं तो जंग के मैदान में मौजूद नहीं, तो लोगों ने कहा शायद ये गैबत में चले गए। तो उस फ़िरके का नाम था नुवैसिया फ़िरका। उसके बाद सातवें इमाम इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम जब जब गैबत में जाते हैं तो 14 साल लोगों की नज़रों से हकीकी तौर पे ओझल हो जाते हैं, यानी उनका तो कोई इम्कान नहीं, जिसने उनको गैबत मतलब जिसने उनको जिंदान में डाला है बस वो देख रहा है। तो ख़ुद वो गैबत में शख्सियत के तौर पे गैबत में, तो वहाँ से एक फ़िरका निकल आया जिसने कहा सातवें इमाम गैबत में है, जब वो आएंगे, हत्ता कि वो शहीद भी हो गए, उनका जनाजा बगदाद की सड़क पर पड़ा रहा पुल पर, लेकिन फिर भी लोग बाज ना आए, कह लेंगे नहीं इमाम गैबत में है। तो इस फ़िरके का नाम पड़ा वाकफिया, बकायदा एक फ़िरका जो है जिसने हमारे आठवें इमाम को, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को इमाम मानने से इनकार कर दिया। उसके बाद 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के हवाले से बहुत ज़्यादा लोग
इस इश्काल का, इस शुबे का शिकार हुए कि क्योंकि वो बहुत कम लोगों से मिलते थे। अब इसका तस्करा अभी आगे आएगा कि छठे इमाम से किसी न किसी तौर पर आर्जी तौर पर कम या ज़्यादा मुद्दत के लिए इमाम ने लोगों से मिलना जुलना कम कर दिया, छठे इमाम से 7, 8, 9, 10, 11 और फिर 12वें इमाम गैबत में चले गए। तो 11वें इमाम के हवाले से कुछ लोग शुबे में पड़ गए कि ये गैबत में चले गए, बहुत कम मिलते थे, और कुछ लोगों ने बाकायदा उनको गैबत में मानना शुरू कर दिया और ये कहा कि जब वो आएंगे तो हम उनकी जो है वो बैत करेंगे और उनके साथ जो है वो जिहाद करेंगे, क्योंकि कुछ लोगों ने तो 12वें इमाम की विलादत के बाद उनको देखा ही नहीं। तो आपने देखा कि गैबत के हवाले से कितने लोग इन्हराफ का शिकार हुए कि जिनकी गैबत मज़कूर नहीं उनको गैबत में मान लिया गया। अच्छा, आजकल दो फ़िरके बहुत आम हैं जो ये कहते हैं कि हम गैबत गैबत को नहीं मानते, हम तो हाज़िर इमाम को मानते हैं। इस्माइली फ़िरका जो अपने 49th इमाम प्रिंस करीम आगा खान को मानता है कि ये जो है हमारे इमाम हैं और बस, हम किसी इमाम में गायब को नहीं मानते। बोहरी फ़िरका वो अपने 53वें इमाम 53rd इमाम मुफज्जल सैफुद्दीन को अपना इमाम मानते कि बस इसके अलावा कोई इमाम नहीं। हालांकि उनकी इमामत में भी अभी झगड़ा शुरू हो गया है कि उनके चचा जो खुज़ैमा कुतुबुद्दीन है उन्होंने भी दावा कर दिया कि नहीं मैं इमाम हूँ और 50 साल पहले जो है तुम्हारे बाप ने मुझे बता दिया था कि मैं इमाम हूँ। तो अब उनके अभी दो डिवीज़न हो गई और सिग्निफिकेंट नंबर्स हैं बोरियों में कि जो मुफज्जल सैफुद्दीन को इमाम नहीं मानते। बहरहाल तो दो फिरके तो आपके सामने ही मौजूद हैं, आसपास ही मौजूद हैं, सामने ही आपके इमाम बारगाह इनकी। तो इस्माइली बोहरी फिरके मौजूद हैं जो कहते हैं हम गैबत ही को नहीं मानते। अच्छा, पीछे जाके अभी जो हमने फिरके गिनवाए किसानिया वाकफिया नवैसिया, ये कहते हैं कि हम गैबत को मानते हैं और इतना मानते हैं कि जिसके लिए गैबत नहीं लिखी गई उसको गैब मान लिया और जो है उसके पीछे चल पड़े। तो अब आपने ये देखा कि प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स भी आपके सामने हैं कि गैबत का मौजू कितना इंपॉर्टेंट है। तो तीन वजह से ये मौजू हमारे लिए अहम है। एक तो ये कि छठे इमाम का कंसर्न, उनकी उनकी जिसे कहते हैं गिरियाउजारी, फिर जो किताबों का फुकदान और किताबों की कम्युनिकेशन तरसील और नशर इशात और जो मौजूद है उन पे अमल का फुकदान, और नंबर तीन खुद गैबत के हवाले से वाज़े मिसालें माजी में और हाल में मौजूद हैं जो गैबत की वजह से तशकीक शक में पड़े और मुनहरिफ हो गए। अब आइए गैबत के हवाले से चंद सवालात और उनके जवाबात के इमाम की गैबत क्यों, कैसे और किस तरह से साबित है। सबसे पहला सवाल कि आया इमाम की गैबत का तज़किरा किताबों में मौजूद है, यानी किताबों का मतलब है अखबारों रिवायात में, क्या इमाम की गैबत का तज़किरा आयात और रिवायात में मौजूद है। अगर इमाम की गैबत का तज़किरा आयात और रिवायात में मौजूद है तो बस ठीक है, बहुत आसान है, हम जल्दी से तस्लीम कर लेंगे कि इमाम के लिए गैबत साबित शुदा है। पहला सवाल, इसका जवाब सुनिए। इमाम की गैबत के हवाले से कुरान में इमाम की इमामत के हवाले से कुरान में जा बजा आयात मौजूद हैं 12 इमाम के लिए भी और 12वें इमाम के लिए भी, इमामत के लिए भी, लेकिन इमाम की गैबत के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट आयात जो कोट की जाती है वो सूरह बकरा की इब्तदाई आयात है। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह हुदल लिलमुत्तकीन अल्लज़ीन युमिनूना बिलगैब व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून। अलिफ लाम मीम सामने मौजूद है, लफ्ज़ मायने नहीं मालूम। देखिए यह भी एक गैबत है किस्म की। ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। अच्छा, सूरह फातिहा को कहा जाता है कि ये दुआ है कुरान को शुरू करने की, एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मैं किताब तेरी किताब पढ़ने जा रहा हूँ तो मुझे सीधा रास्ता दिखा। असल कुरान तो देखा जाए तो वो मौजू के अतबार से वो सूरह बकरा से शुरू हुआ। सूरह बकरा में भी जो पहला जुमला पहली आयत है वो ये है कि भी देखो अगर इस किताब को पढ़ रहे हो तो शक व शुबा जहन में नहीं लाना, जहाँ लेकर किताब बुला रहे बाबी, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। अगर शक करके पढ़ा तो फिर वो जो फितना मूवी जिसने बनाई थी जियर्ड बिल्डर, किताब कुरान पढ़कर उसने किताब कुरान के ख़िलाफ़ मूवी फितना बनाई और जो है वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो गया। इस वक्त हॉलैंड में वो प्रेसिडेंटशिप का इलेक्शन लड़ रहा है और कामयाब भी होने वाला है, जो बुरी खबर है। बहरहाल, तो
ज़ालिकल किताबुल अराफ़ी, ये तो वो बात होगी कुरान से मुतालिक, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, इसकी शरायत क्या है? हुदल्लिल मुत्तकीन अल्लज़ीन युमिनून बिलगैब। हुदल्लिल मुत्तकीन, हिदायत है किसके लिए? मुत्तकियों के लिए। जब रिवायत को से रुजू किया गया तो पता चला कि मुत्तकीन से मुराद शियाने अली। हुदल्लिल मुत्तकीन अल्लज़ीन युमिनून, अल्लाहुम्मा सल्लि अला बिलगैब। यानी जब इमाम से पूछा गया गैब का क्या मतलब, उन्होंने कहा कि गैब से मुराद इमाम ज़माना की गैबत है। तो शियाने अली में, शियाने अली का सब कोशिश कीजिएगा आज बहुत सारे दुरूद आप दिल में पढ़ लें, क्योंकि बहुत तवील गुफ्तगू है और बहुत ज़्यादा दुरूद के मौके आएंगे। जहाँ मुझे दुरूद पढ़वाना होगा मैं पढ़वा दूंगा, लेकिन बहरहाल आपको रोक तो नहीं सकता, लेकिन एक तवज्जो मुझे दिलानी है, क्योंकि आपके दुरूद से मेरे 10-15 मिनट बच जाएंगे, वरना फिर आपको 10-15 मिनट लेट जाना पड़ेगा। एक दुरूद पढ़ दें मोहम्मद वाले को। गैब से मुराद इमाम ज़माना है, और उन पर इसका मतलब क्या हुआ? फ़कत इमाम अली पर ईमान लाना हुदल्लिल मुत्तकीन काफ़ी नहीं है, बल्कि 12वें तक और 12वें की गैबत पर ईमान लाना ज़रूरी है। ये आयत हो गई। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, यहाँ पे गैब से मुराद खुदा, मलाइका, जन्नत, दोज़ा, या वो जो चीज़ हमसे ओझल है, मतलब शैतान भी इसमें आ सकता है। तो हम ये कहेंगे तमाम चीज़ों को आप शामिल कर रहे हैं, तो इमाम ज़माना कि गैबत को इसमें शामिल करने में क्या हर्ज है? आगे चलिए रिवायात आयत के साथ, यानी पहला मरहला हमारी गुफ्तगू का अखबार रिवायात। अच्छा, ये सुन के आपको हैरत होगी, हम जो बात करते हैं दाद बैनुल मुस्लिमीन की और मुश्तरका इकदार की, रिवायात की, नज़रियात की, तो नज़रिया इमाम मेहदी, नज़रिया ज़हूर मेहदी वो नज़रिया है कि जो सुन्नी शिया फ़िरक़ों में मुत्तफ़िक़ है, मुश्तरका है। सबसे ज़्यादा रिवायात जिस मौजू से मुतालिक दोनों फ़िरक़ों में पाई जाती हैं, वो मौजू इमाम ज़माना का मौजू है। इमाम ज़माना की शख्सियत से मुतालिक रिवायात दोनों मसादिर में मौजूद हैं, और इन रिवायात की तादाद 657 है, 657, जिसमें फ़कत 91 रिवायात इमाम की गैबत से मुतालिक है, जिसमें एक रिवायत जो मुस्नद इमाम अहमद हम्बल की रिवायत में मौजूद है, किताब में मौजूद है, वो ये है कि रसूल फरमाते हैं कि अगर इस दुनिया की उम्र में एक दिन भी बाकी रह जाएगा तो अल्लाह ताला उस दिन को इतना तूलानी कर देगा कि मेरी नस्ल में से एक फ़र्द उठेगा और वो इस दुनिया को अदल व इंसाफ से इस तरह भर देगा जैसे कि वो ज़ुल्म व जोर से भरी हुई होगी। ये हदीस वहाँ भी है, यहाँ भी है, और इस जैसी कई सौ हदीसें जो हैं वो हमें किताबों में मिल जाएंगी। अब आइए दूसरी रिवायत की तरफ। मौला फरमाते हैं कि इमाम की गैबत के ज़माने में जाहिल अफराद ये कहना शुरू कर देंगे कि अब कारे हिदायत के लिए अल्लाह को आले मोहम्मद की कोई ज़रूरत नहीं, इतनी ज़्यादा तूलानी हो जाएगी गैबत। फिर मौला एक और जगह दूसरी रवायत में फरमाते हैं कि गैबत में के ज़माने में, कि गैबत के ज़माने में लोग इमाम को इस तरह तलाश करेंगे जैसे कोई चरवाहा अपने रेवड़ के लिए सरसब्ज मैदान, और वो नहीं पाएंगे। जिस तरह वो चरवाहा नहीं पा पाता, इस तरह ये लोग भी नहीं जा पाएंगे इमाम तक। फिर इमाम फरमाते हैं कि इमाम साहिब अमर शरीद तरीद फरीद और वहीद होगा। साहिब अमर यानी इमाम गायब, शरीद यानी बकिया हिस्सा, तरीद यानी जिसका खोज लगाया गया हो, फरीद यानी यकता, वहीद यानी अकेला। ये इमाम ने पांच खसूसियात जो है इमाम ज़माना की गिनवाई। इसमें चौथे इमाम फरमाते हैं कि जो शख्स इमाम के ज़माने गैबत में हमारी विलायत पर ईमान रख कर साबित कदम रहेगा, अल्लाह ताला उसको बद्र उहद के 100,000 गुना शहदा के बराबर अजर देगा, शहदा के बराबर अजर, और वो भी बद्र उहद की शहदा, और वो भी 1,000 बद्र उहद की शहदा, एक नहीं 1,000। फिर यही, इसके बाद पांचवें इमाम
के पास कुछ लोग आए जो बनो मुइया बनो अब्बास नबरदार जमा थे आपस में, तो उनसे कहा कि आप खुरूज क्यों नहीं करते। तो इमाम ने कहा कि मैं खुरूज करने वाला इमाम नहीं हूँ, खुरूज वो इमाम करेगा कि जिसकी विलादत भी मख्फी होगी। इसके अलावा एक और जगह पांचवें इमाम ने फरमाया कि जब 313 जमा हो जाएंगे तो इमाम गायब ज़हूर करेंगे और कहेंगे बकियतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, सूरह हूद आयत नंबर 86 के अल्लाह ताला का बकिया हिस्सा यानी बकिया हुज्जत खैर है तुम्हारे लिए अगर तुम मोमिन हो। इसके बाद इमाम फरमाते हैं कि जब 10,000 अफराद जमा हो जाएंगे तो इमाम ज़माना क़याम करेंगे, 313 पे ज़हूर करेंगे और 10,000 पे जो है वो क़याम करेंगे। छठे इमाम के बारे में मिलता है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह से रिवायत करते हुए कि मेहदी मेरी नस्ल से होगा, उसका नाम मेरा नाम, उसकी कुन्नियत मेरी कुन्नियत, वो तमाम खलाइक़ में सबसे ज़्यादा मुझसे मुशाबहत रखेगा। और मुशाबहत रखने के बाद फिर फरमाया कि उसके लिए गैबत है और उसकी गैबत में हैरानगी है, इस हैरानगी में कई अफराद बहुत सारे अफराद अपने दीन से गुमराह हो जाएंगे कि अचानक वो शहाबे साकिब की तरह ज़हूर करेगा और दुनिया को अदल व इंसाफ से इस तरह भर देगा जिस तरह के वो जुल्म व जोर से भरी होगी। एक और जगह रसूलुल्लाह छठे इमाम से रिवायत है, मौला अली को मुखातिब करते हुए फरमाते हैं कि अली जान लो, ये हमारे लिए ये रिवायत है, हम सब के लिए जो यहाँ हैं मौजूद हैं जो सुन रहे हैं, खुश कर देने वाली रिवायत है। इमाम रसूलुल्लाह मौला अली को देख के फरमाते हैं अली जान लो आखिरी ज़माने के लोगों का ईमान बहुत ताज्जुब खेज और यकीन अजीम तरीन होगा कि वो लोग ना तो किसी पैगम्बर को पाएंगे और उनके सामने उनकी हुज्जत भी पोशीदा होगी, लेकिन वो लोग अंधेरों में रह के रोशनी पर ईमान लाएंगे। एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले आयत, ये रिवायत। उसके अलावा ख़ुद इमाम के जो अलकाब हैं उन अलकाब में हमें ये बात पता चल जाती है, आश्कार हो जाती है, अज़र मिन शम्स है कि वो गैबत में जाएंगे। मसलन अभी जो एक खसूसियत इमाम की गिनवाई गई वो लकब भी है शरीद। शरीद का मतलब होता है दूर उफ्ताद या बकिया या छोड़ा हुआ जो रह गया हो। तो इमाम हमारी बेमारफती की वजह से छुट गए हमसे और दूर चले गए हमसे। इमाम का एक लकब इमाम गायब, गायब यानी जो मौजूद ना हो गैबत में हो। इमाम का एक लकब मुंतज़र, एक लफ्ज़ होता है मुंतज़र, ज़ेर से एक होता है मुंतज़र, ज़ुए के ऊपर ज़बर, मुंतज़र जिसका इंतज़ार किया जाए और मुंतज़र जो लोग इंतज़ार करें। हम इमाम के मुंतज़र हैं और इमाम मुंतज़र है यानी हम उनका इंतज़ार कर रहे हैं। तो इमाम के अलकाब हमें बतला रहे हैं कि इमाम गैबत में जाएंगे। ये आयात और ये रिवायात हैं जिनकी वजह से हम ये समझते हैं कि इमाम ज़माना जो है उनके लिए गैबत है और वो गैबत में रहने के बाद ज़हूर करेंगे। एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए एक सवाल जो उठाया जाता है इमाम ज़माना की गैबत के हवाले से कि क्या हमारे पास ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जिनको सुनकर हम कह सकें कि ठीक है अगर वो गैबत में जा सकते हैं तो इमाम ज़माना भी गैबत में जाएंगे। इमाम ज़माना के अलावा आपके पास क्या कुछ मिसालें हैं जो ये बतला सकें कि अल्लाह ने एक रहनुमा, एक रहबर, एक नबी, एक वसी मुखलिस इंसान भेजा लोगों की हिदायत के लिए और वो गैबत में चला गया? जी हाँ बिल्कुल, हमारे पास ऐसी कमोबेश 18 मिसालें हैं, इससे भी ज़्यादा मिसालें दी जा सकती हैं लेकिन वक्त की तंगी को जहन में रखते हुए सबसे पहली मिसाल जो दी जाती है वो है इदरीस अलैहिस्सलाम की, सबसे पहले नबी के जो गैबत में गए। इदरीस अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो बादशाह था बहुत जाबिर बादशाह था, उसने एक शख्स की ज़मीन पे कब्ज़ा कर लिया और उसको कत्ल कर दिया। इदरीस अलैहिस्सलाम उसके पास गए और कहा कि इसकी ज़मीन कम अज़ कम वापस करो और तुमने जो कत्ल किया वो भी ना हक किया। उसने इनकार कर दिया।
तो इमाम इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, ज़मीन वापस नहीं करोगे उस शख्स के लवाहिकीन को, तो मैं तुम्हारे लिए बददुआ करूँगा और बारिश नहीं होगी। उसने कहा ठीक है तुम करो दुआ, मैं तो नहीं वापस करूँगा। तो ये वापस चले गए, उन्होंने बददुआ की और बारिश नहीं हुई। लोगों ने जो है वो बादशाह को कहा कि वो अपने साथ लोगों को जमा कर रहे हैं, हो सकता है बगावत करते हैं, तो बादशाह ने उन पर कातिलाना हमला करवाया। फिर इनके असहाब ने कहा इदरीस अलैहिस्सलाम से आप कहीं दूर चले जाएँ, तो वो ग़ार में जाके छुप गए और वहाँ पे ज़िंदगी बसर करने लगे। कमोबेश 20 साल वो ग़ार में रहे और 20 साल बाद जब वापस आए तो वो बादशाह दूसरे बादशाह के हाथों कत्ल हो चुका था। वो मलका जिसने कत्ल करवाया था उसको कुत्तों ने खा लिया था और 20 साल हो गए थे, बारिश नहीं हो रही थी, लोग भूखे मर रहे थे। तो इमाम ने जो है वो नबी इदरीस ने जो है वो हाथ उठा के दुआ की, पूरी उम्मत बादशाह समेत उनके सामने नंगे पैर चल के आई थी और उसने हाथ जोड़ के उनसे कहा था कि आप हमारे लिए दुआ करें, तो उन्होंने दुआ की, फिर बारिश हुई। ये पहली गैबत, गैबत जिसे कहते हैं कि इदरीस अलैहिस्सलाम के हाथों हुई। दूसरी गैबत इलियास अलैहिस्सलाम, और इलियास अलैहिस्सलाम ने तो तमाम गैबतों के रिकॉर्ड तोड़े में, क्योंकि इलियास अलैहिस्सलाम ईसा अलैहिस्सलाम से पहले थे और इलियास अलैहिस्सलाम जब गैबत में गए तो अभी तक गैबत में है। जिस तरह खिज़र अलैहिस्सलाम पानी में लोगों की रहनुमाई करते हैं, इलियास अलैहिस्सलाम खुश्की में लोगों की रहनुमाई करते हैं। इलियास अलैहिस्सलाम साल में एक मरतबा खाना खाते हैं। इत्तेफाक से जब वो खाना खा रहे थे रसूलुल्लाह के ज़माने में, जब रसूल ताइफ़ के दौरे पर गए तो उन्होंने उनको अपने खाने में शरीक किया और अपना तआरुफ़ करवाया। तो इलियास अलैहिस्सलाम खुश्की पे मौजूद हैं, लोगों की निगाहों से ओझल हैं और लोगों की रहनुमाई भी कर रहे हैं। इसके बाद तीसरी गैबत हज़रत सौले अलैहिस्सलाम की, के जिनकी जो है ऊँटनी को लोगों ने कत्ल किया, फिर उनकी जान के भी दरपे हो गए, फिर वो गैबत में चले गए, कई साल गैबत में रहे और जब वापस आए तो लोगों ने उनको पहचाना नहीं। जो काफिर थे उन्होंने पहचानने के बाद भी कहा कि हम तुमको नहीं मानते। तुम जो शक में पड़ जाने वाले थे वो आखिर वक्त तक शक में पड़े रहे, और जो मोमिनीन थे उन्होंने कहा कि आप अपनी ऊँटनी की निशानियाँ बदलाएँ, वो वाक़ियात बदलाएँ जो आपके साथ हुए थे। अगर आप सौले अलैहिस्सलाम हैं तो उन्होंने तमाम चीज़ें निशानियाँ बदलाईं, तो लोगों ने उनका कहा कि हाँ आप वाकई सौले अलैहिस्सलाम हैं। फिर सौले अलैहिस्सलाम ने उनके साथ मिलके उन लोगों के साथ जंग की और उनको जो है वो नीस्त नाबूद किया। सौले अलैहिस्सलाम के बाद चौथी गैबत जो हमें मिलती है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदाइशी से गैबत में थे, इनकी इब्तिदा गैबत से होती है, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की होती है कि जब नमरूद को किसी ने बतलाया कि एक बच्चा पैदा होने वाला है और जिसके सबब तुम्हारी हुकूमत ख़त्म होगी, तुम कत्ल होगे, तो उसने तमाम जगहों पे पहरा बिठा दिया। पता चला कि जिसने ये खबर दी थी यानी इब्राहिम के वालिद ने, उन्हीं के घर ये औलाद हो गई। वो घबरा गए तो उनकी जौजा ने कहा कि मैं इस बच्चे को लेके पहाड़ पर चली जाती हूँ। तकरीबन 13 साल तक वो पहाड़ पर रहीं और मतलब पहाड़ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ग़ार में रखा और वो आती जाती रहीं। 13 साल बाद जो है वो फिर बाबुल के इलाकों में, नैनवा में और दीगर जगहों पर आए, नमरूद से फिर मुकाबला किया। तो इनकी इब्तिदा ही जो है वो गैबत से होती है। पांचवी गैबत हमें जो है वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मिलती है कि जब उनके भाइयों ने उनको कत्ल का इरादा किया, कुएं में फेंका, तो वो कनान से मिस्र गए और तकरीबन 20 साल से ज़्यादा अरसे तक गैबत में रहे। शुरू में ग़ुलाम की हैसियत से ज़िंदगी गुजारी, फिर जिंदान में कैदी की हैसियत से ज़िंदगी गुजारी, फिर उसके बाद उन्होंने अज़ीज़ मिस्र की हैसियत से ज़िंदगी गुजारी। उनके भाई, उनके वालिद उनके सामने खड़े थे लेकिन उनको पहचानते नहीं थे, बिल्कुल जिस तरह हम कहते हैं इमाम ज़माना बाज़ात मौजूद होते हैं, अब लोग उनको पहचानते नहीं हैं। फिर उन्होंने जब अपना तआरुफ़ करवाया तो वो ख्वाब जो उन्होंने देखा था कुरान की सूरत में, वो ख्वाब जो है वो पूरा उतर गया। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बाद जो छठी गैबत हमें मिलती है वो मूसा अलैहिस्सलाम की मिलती है। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने मरते वक्त अपने साथियों को कह दिया था कि देखो मैं जा रहा हूँ लेकिन मेरे बाद तुम पर बड़ा सख्त वक्त आएगा, लेकिन तुम सब्र करना, लेकिन एक शख्स आएगा जो तुम्हें इन तमाम मसाइब से जो है वो निजात देगा। 450 साल तक यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के लोगों पर जो ईमान लाए थे उन पर जुल्म सितम होता रहा और लोगों ने, मिस्र के लोगों ने कहा कि ये कनान के लोग हैं, इनको वापस निकालो, या जो इनके मजहब पर आ चुके हैं उनको भी वापस निकालो। तो वो अक्सर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्मत के लोग एक मर्द वली, एक फ़कीर, एक आबिद के पास चले जाते थे और उसके पास बैठ के अपने दिल का दुखड़ा रोते थे। तो वो फ़कीर जो है उनको बतलाया करता था कि तुम फिक्र न करो, एक नबी आने वाला है जिसके आने के बाद इंशाल्लाह तुम्हारे मसाइब दूर हो जाएंगे। 450 साल तक यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्मत ने उस निजात दहिंदा का इंतज़ार किया और फिर मूसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ। लेकिन जैसे मूसा अलैहिस्सलाम आए उन्होंने कहा
कि मैं ही वो शख्स हूँ, लेकिन इसके लिए वक्त दरकार है, अभी वो वक्त नहीं आया और इस वक्त फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ, लेकिन तुम लोग मेरे दीन पर कायम रहना। ये कहकर वो चले गए और तकरीबन 50 साल हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास मदाइन में रहे। ये पूरा अरसा उन्होंने गैबत, ये इनकी यूँ समझ लीजिए दूसरी गैबत थी। ये गैबत थी पैदाइश के वक्त कि जब बादशाह फिरौन ने ये कहलवा दिया था, जैसे उसकी नजूमी ने बताया था कि बच्चा पैदा हुआ तुम्हारी हुकूमत को ख़त्म करेगा, तुमको कत्ल करेगा, तो उसने पूरे पहरे लगा दिए थे जो भी बच्चा पैदा हो उसको कत्ल कर दो। तो इनकी वालिदा ने संदूक में रख के इनको समंदर के बुर्द कर दिया और वो संदूक जो है आसिया अलैहिस्सलाम के पास आया। तो पहली गैबत वो थी, दूसरी गैबत ये मदाइन 50 साल ये गए। जब कुछ अरसा गुजर गया तो लोग फिर वही उसी फ़कीर के पास आए और कहा कि वो साहब कहाँ हैं, वो शख्स कहाँ हैं जो हमसे वादा करके गया था। उन्होंने कहा कि उसके आने में तकरीबन 40 साल हैं, तुम 40 साल तक इंतज़ार करो। तो उन्होंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह कि 40 साल बाद वो शख्स आ जाएगा जो हमें ज़ुल्म व सितम से निजात दिलाएगा। तो अल्लाह ने फ़ौरन वही की कि इन लोगों को कहो कि तुम लोगों ने चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह कहा है इसलिए मुद्दत में 10 साल कम करके 30 साल कर देता हूँ। जब उन्होंने कहा जब उन्होंने ये सुना तो ये कहा कि बिला शुबा हर नेमत अल्लाह की तरफ से होती है। अल्लाह ने फौरन वही की कि इन्होंने ये कहा है चुनाचा इस पर मैं 10 साल और कम किए कर देता हूँ। उन्होंने कहा कि हर नेकी अल्लाह की तरफ से होती है। अल्लाह ने फौरन वही की कि मैं 10 साल और कम कर देता हूँ, अब फ़कत 10 साल रह गए। उन्होंने कहा कि हर बुराई को मिटाने वाला अल्लाह ही है। अल्लाह ने कहा अब तुम्हें एक लम्हे के लिए भी इंतज़ार की ज़रूरत नहीं है, वो शख्स आता ही होगा। और लोगों ने देखा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी सवारी पर सवार उनकी तरफ चले आ रहे हैं। जब मूसा अलैहिस्सलाम आए उनके साथ बैठ गए, उनको तालीमात दी, उनको तैयार किया और तकरीबन 40 साल का अरसा लगा फिरौन से मुकाबला करने में और उसके लश्कर को फिरौन समेत नील में गरकाब करने में। ये मूसा अलैहिस्सलाम की गैबत। अच्छा, यही लोग जो ईमान लाए, यही लोग जो दरियाए नील के दरमियान रास्ता जो बना था उसमें जो है चलकर मूसा के पीछे पीछे कोह तूर और उसके आसपास के इलाकों में आए, 6 लाख लोग थे। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ने मुझे बुलाया है और मैं अल्लाह की तरफ मुलाकात के लिए जा रहा हूँ 30 दिन के लिए। वबअदना मूसा 30 लैलतन वअदममनाहा बिअश्र के अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से 30 रातों का वादा किया, वअदममनाहा बिअश्र और उसमें 10 और बढ़ा दिए, 30 दिन के साथ 10 दिन और बढ़ा दिए। फतम्मा मीकातो रब्बिही और 40 लैला और मूसा अलैहिस्सलाम ने कुल 40 रातें अल्लाह के पास क़याम की। अब ये अब देखिए जो हमारी गैबत है वो किस तरह हमारे ईमान को मुतज़लज़ल कर सकती है। अब ये देखें 30 दिन गुजरे, 31 दिन लोग बिल्कुल तैयार कि अब मूसा अलैहिस्सलाम आते होंगे, खुश आमदेद कहेंगे। 31वां दिन गुजर गया, मूसा नहीं आए। 32वां दिन गुजर गया, मूसा अलैहिस्सलाम नहीं आए। 33वां दिन गुजर गया, कोई ख़बर नहीं। 34वां 35वां जब दिन गुजरा तो सामरी की हसद की जो खसलत थी वो उस पर ऊद कराई और उसने कहा कि मूसा ने हारून को क्यों खलीफा बनाया, हारून को अपना वसी क्यों बनाया, मुझे क्यों नहीं बनाया, मैं भी तो याकूब अलैहिस्सलाम का पोता हूँ। चुनाचा उसने बछड़ा तैयार किया, लोगों को कहा कि तुम सब सोना लेकर आ जाओ। जब सोना लेकर आए तो उसने सोने में एक मुट्ठी खाक डाल दी। कौन सी खाक? जो उसने दरियाए नील में जो रास्ता पैदा हुआ था, जिस रास्ते पे जिब्राइल आगे आगे चल रहे थे उनके ख़दमों की खाक, जिब्राइल के ख़दमों की खाक जब गई बछड़े के मुंह में तो बछड़ा बोलने लगा। लोगों ने कहा बस यही खुदा है। सामरी ने कहा देखो ये खुदा है, ये बोलता भी है। जब जिब्राइल के ख़दमों की खाक बछड़े को खुदा बना सकती है तो हुसैन के कब्र की मट्टी क्या कुछ नहीं कर सकती। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अब सामरी ने जो कहा कि मैं तुम्हारा नबी हूँ और ये तुम्हारा खुदा, यानी खुदा जानवर है और नबी इंसान है। अजीब गरीब सूरत हाल। आपको मालूम है कि बहुत आसान है इस मंजर को, इस कहानी को सुनना, लेकिन बहुत मुश्किल है उस वक्त को बर्दाश्त करना जब ये आजमाइश पड़ी होगी। 6 लाख में से 5.5 लाख मुनहरिफ हो गए, 5.5 लाख। अब मेजॉरिटी इज़ नॉट अथॉरिटी, ये जहन में रख लें जो डेमोक्रेसी का राग लाभ दें, तो वो मुनहरिफ हो गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम आए, बड़ी मुश्किल से समझाया, कुछ लोग वापस आए कुछ लोग वापस नहीं आए। तो मूसा अलैहिस्सलाम के लिए 3 गैबतें थीं और आपने देख लिया किस तरह उन गैबत में लोगों ने अपने ईमान को खोया।
सातवीं गैबत ईसा अलैहिस्सलाम की। ईसा अलैहिस्सलाम 12 साथियों के साथ फरार होते हैं और बादशाह उनके पीछे है और एक घर में पना लेते हैं। उसमें एक शख्स ईसा अलैहिस्सलाम का दुश्मन हो जाता है, वो कहता है कि मैं जाके बादशाह को ख़बर दे दूँगा कि ये ईसा है। वो बाहर निकलता है, जैसे ही बाहर निकलता है उसकी शक्ल और सूरत ईसा जैसी हो जाती है। लोग फ़ौरन उसको पकड़ लेते, कहते नहीं ईसा तो अंदर है, कहते ईसा नहीं, ईसा अंदर नहीं, ईसा बाहर है, और उसको ले जाकर वो सलीब पे चढ़ा देते हैं और लोग समझते हैं ईसा अलैहिस्सलाम शहीद हो गए। और आज तक ईसाई दुनिया यही समझ रही है। ईसा अलैहिस्सलाम खिड़की पे चढ़ते हैं और खिड़की खुलती है और वहाँ से वो आसमान की तरफ परवास कर जाते हैं। अभी तक वो आसमान पर मौजूद है। जब इमाम का ज़हूर होगा तो इमाम के पीछे इमाम के लश्कर की नुसरत करेंगे, उनके पीछे नमाज़ पढ़ेंगे। ये 7 अंबिया की गैबत आपने देखी जल्दी जल्दी। इसके बाद वो जो अंबिया नहीं हैं, मसलन खिज़र अलैहिस्सलाम कि जिनका इल्म मूसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा था, जो मूसा अलैहिस्सलाम के जो है वो उस्ताद थे, और फिर कुछ अरसे बाद वो एकदम से गायब हो जाते हैं। उन्होंने आब हयात पिया हुआ है, लोगों को पानी में उनकी रहनुमाई करते हैं। कहते हैं रसूलुल्लाह की शहादत पर खिज़र अलैहिस्सलाम आए, वो भी गिरियाज़ारी करने लगे और अहले बैत को तसल्ली तशफ़ी देने लगे। लोगों ने उनकी आवाज़ सुनी लेकिन उनको देखा नहीं, तो मौला अली ने बताया कि ये खिज़र अलैहिस्सलाम है। इसी तरह एक दफ़ा पांचवें इमाम मदीने की गली में एक दीवार से टेक लगा के खड़े होते रंजीदा, तो ये एक शख्स आता है उनके पास और कहता है कि आप रंजीदा क्यों हैं? अगर दुनिया की वजह से रंजीदा हैं तो अल्लाह ने रिज़्क तैयार कर दिया है जो नेकोबद दोनों के लिए है। अगर आप आखिरत की वजह हवाले से वो रंजीदा हैं तो अल्लाह ताला पूरी कुदरत रखता है आखिरत में। फिर उन्होंने कहा कि मैं फितने ज़ुबैर की वजह से परेशान हूँ। तो फिर खजर उस शख्स ने जो है वो जवाब दिया कि आपने कभी देखा कि अगर कोई शख्स अल्लाह से डरा अल्लाह ने उसको निजात नहीं दी? आपने कभी देखा कि किसी शख्स ने अल्लाह पर तवक्कुल किया हो और अल्लाह ने जो है उसको अल्लाह उसके लिए काफ़ी ना हुआ हो? क्या आपने कभी देखा कि कोई शख्स अल्लाह को इख्तियार करता है और अल्लाह ने उसको इख्तियार ना किया हो? तो आपने फरमाया नहीं, मैंने नहीं देखा। फिर ये कह के वो शख्स चला गया। लोगों ने पूछा ये इमाम ये कौन है? तो इमाम ने फरमाया ये खिज़र अलैहिस्सलाम। तो खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि उन्होंने आब हयात पिया हुआ है, और जब भी उनका तज़किरा किया जाता है वो उस महफिल में मौजूद होते हैं। चुनाचा जब भी उनका तज़किरा करो उनको सलाम करो, और ये जो है लोगों के गम को दूर करते हैं और अहले बैत के लिए को तसल्ली देते हैं। खिज़र अलैहिस्सलाम के बाद एक और शख्सियत जो नबी नहीं है लेकिन गैबत में गई, वो है ज़ुल्क़रनैन। नबी शख्सियत ज़ुल्क़रनैन को ज़ुल्क़रनैन इसलिए कहा जाता है कि उनके दो सींग थे, दो सींग नहीं थे। असल में जब ये अपनी उम्मत के पास आए तो उम्मत ने उनको मारा और लहूलहान कर दिया। मारने में एक गुर्ज उनका जो है वो सर पे पड़ा, जे बहुत बड़ा गोमड़ा निकल आया, सूजन, तो वो सींग जैसी थी। तो फिर वो नाराज़ होकर गैबत में चले गए। फिर कुछ अरसे बाद आए, फिर दोबारा लोगों से जो है उन्हीं की उम्मत ने उनको मारा पीटा, फिर दूसरी जगह गुर्ज मारा तो एक और सींग निकल आया, यानी स्वेलिंग गोमड़ा निकल आया। तो वो दो सींग जैसे जिसे कहते हैं गोमड़े या सूजन उनकी निकल आई, इसलिए उनको ज़ुल्क़रनैन, ज़ु का मतलब दो, क़रनैन का मतलब है सींग, कर्न से निकला है क़रनैन। ज़ुल्क़रनैन के बारे में कहा जाता है कि वो मशरिक़ से मग़रिब का फासला लम्हों में तय कर लिया करते थे। जब इमाम से पूछा तो इमाम ने बताया अल्लाह ताला ने उनके लिए एक अब्र आसमान का बादल उनको मुसक्कर कर दिया था, इसलिए वो तय करते थे। और इमाम फरमाते हैं कि हमारे इमाम गाइब की मिसल ज़ुल्क़रनैन किसी है कि वो मशरिक़ से मग़रिब का फासला तय करेंगे और वो कोई ऐसा दश्त, ऐसा जंगल, ऐसा सहरा, ऐसा समंदर नहीं छोड़ेंगे कि जो ज़ुल्क़रनैन ने तय किया हो और हमारे इमाम गाइब ने नहीं तय किया। इसके बाद जो शख्स नबी नहीं था लेकिन वो गैबत में गया, गैबत में गया, वो उज़ैर अलैहिस्सलाम। उज़ैर अलैहिस्सलाम जिसको नबी अल्लाह का बेटा मानते हैं, 100 साल तक सोते रहे और जब बेदार होकर अपनी कौम में वापस आए तो लोगों ने उनको पहचाना नहीं, बड़ी मुश्किल से उन्होंने निशानियाँ बतलाई उस ज़माने की, फिर लोगों ने उनको 100 साल अस्हाबे कहफ 309 साल तक सोते रहे और दोबारा फिर सो गए बादशाह और उनके सिपाहियों के आने पर, और अब तक सो रहे। और ये भी कहा जाता है कि जब इमाम ज़हूर करेंगे तो ये तमाम लोग आएंगे। तो आपने ये देखा ये 7 मिसालें अंबिया की, इसके अलावा ये 4 मिसालें उन लोगों की जो नबी नहीं थे, 11 अफराद, 12वें खुद रसूल अल्लाह। अगर आप देखें कि इब्तदाई 3 साल उनकी खुफिया तबलीग में गुजरे, लोगों को नहीं मालूम था ये कौन है, जब ऐलान किया तब उनका एक इंट्रोडक्शन हुआ
या गैबत सुगरा के लिए कि चंद लोगों को मालूम था, तमाम लोगों को नहीं मालूम था। फिर वो तीन दिन जो गार में मौजूद थे अपनी उम्मत से, वो तीन दिन भी गैबत के आप कहला सकते हैं। ये 12 मिसालें। इसके बाद खुद आइम्मा में अगर आप तलाश करें, चंद मिसालें तो हम आपको दे चुके हैं, आइम्मा ने खुद 12वें इमाम की गैबत की आदत डलवाई है। मतलब छठे इमाम जब अलग तलग होकर बैठ गए बनू मैया बनू बास की लड़ाई से और अपने मदरसे को चलाने लगे, लोगों ने कहा गैबत में चले गए, तो नवैसिया फ़िरका जो है वो नवैसा फ़िरका जो है वो वजूद में आ गया। फिर आपने देखा इमाम मूसा काज़िम 14 साल गैबत में गए। फिर इमाम अली रज़ा जब तक वली अहद नहीं बने थे उस वक्त वो गैबत में रहे। इमाम तकी, इमाम नकी, इमाम हसन अस्करी, मुसलसल गैबतें इनकी बढ़ती रही हैं और कम से कम लोगों से मुलाकात की है। जब 12वें का नंबर आया तो लोग तैयार हो गए कि हाँ वाकई कि इनके लिए भी गैबत है, क्योंकि जब इनसे पहले 6 के लिए गैबत हो सकती है तो इनके लिए भी गैबत हो सकती है। फिर हम देखते हैं उनकी गैबत जो है वो उनकी पैदाइश से शुरू होती है, बचपन पे रहती है, फिर सोहरा फिर कुबरा की तरफ चली जाती है। तो ये वो मिसालें हैं जिनकी बिना पर हम कह सकते हैं कि इमाम ज़माना से पहले गैबतें हुई हैं, इमाम ज़माना से पहले अम्बिया की गैबतें हुई हैं, इमाम ज़माना से पहले औसिया की गैबतें हुई हैं, इमाम ज़माना से पहले उन लोगों की गैबतें हुई हैं कि जो पैगम्बर या औसिया नहीं थे लेकिन सालेह तरीन अफराद थे और उम्मत की फ़िक्र में रहते थे, वो भी गैबत में गए। अगर इमाम ज़माना गैबत में चले गए तो कौन सी ऐसी जिसे कहते हैं कि हैरत अंगेज़ बात हो गई, दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक सवाल इमाम ज़माना की गैबत के हवाले से उठाया जाता है कि और वो लोग जो कि साइंस के स्टूडेंट्स हैं, आजकल की नौजवान नस्ल है, कि हमें कोई साइंटिफिकली प्रूफ दे कि एक आदमी मौजूद ना हो और फिर भी, और जो एक आदमी नज़र ना आए फिर भी मौजूद हो, या एक आदमी नज़र तो नहीं आ रहा फिर भी वो दुनिया के जो है वो निज़ाम को चला रहा है, ये कैसे मुमकिन है। पहली बात तो ये कि जो चीज़ नज़र नहीं आ रही वो मौजूद है। नंबर दो, जो चीज़ नज़र नहीं आ रही वो दुनिया के निज़ाम को भी चला रही है जैसे कि आप दावा करते हैं, तो कोई मिसाल दें साइंटिफिकली, इसको प्रूफ कीजिए। अब एक साइंसी हवाले से इसका प्रूफ सुन लीजिए इमाम ज़माना का। न्यूटन ने बाग में बैठ कर जब सेब को ज़मीन की तरफ गिरता हुआ देखा तो सोचना शुरू किया कि सेब नीचे क्यों गिरा। फिर उसने तहकीक और जस्तजू में अपनी जो है वो कोशिशें सर्फ की और पता चला कि ज़मीन के अंदर एक फ़ोर्स है जिसको ग्रेविटेशनल फ़ोर्स कहते हैं, तजाजबी कुव्वत कहते हैं, और ज़मीन में नहीं हर मादे में, हर मैटर में ये फ़ोर्स पाई जाती है, दीवारों में, छतों पे, पिलर्स में, तमाम जगहों पे, जहाँ जहाँ मैटर मौजूद होगा ये तजाजबी कुव्वत वहाँ मौजूद होगी। तो ग्रेविटेशनल फ़ोर्स हर मैटर का हिस्सा है। साइंसदानों ने इस बात को आगे बढ़ाया और हर जगह मौजूद मादे की ग्रेविटेशनल फ़ोर्स को कैलकुलेट करना शुरू किया, लेकिन उनकी हैरत की इंतहा नहीं रही कि जब भी वो ग्रेविटेशनल फ़ोर्स कैलकुलेट करते दैट टर्न आउट टू बी 95% मोर देन द मैटर प्रेजेंट अराउंड। यानी फ़र्ज़ कर लीजिए यहाँ पे चार दीवारें एक छत है, तो यहाँ पे जो ग्रेविटेशनल फ़ोर्स तजाज़बी क़ुव्वत 5 न्यूटन होनी चाहिए, तो पता चला 100 न्यूटन आ रही है। तो बड़े परेशान, एक और जगह गए जहाँ पे उनके हिसाब से ग्रेविटेशनल फोर्स तजाजबी कुव्वत 200 आनी चाहिए थी, 10 आनी चाहिए थी फ़कत, वहाँ पे 200 आ रही है। यानी जहाँ जहाँ वो जाते ग्रेविटेशनल फोर्स 95% ज़्यादा आती थी। तब वो इस नतीजे पे पहुँचे कि जो मैटर हमें नज़र आ रहा है ये तो 5% ग्रेविटेशनल फोर्स तजाजबी कुव्वत असरअंदाज कर रहा है, लेकिन एक ऐसा मैटर भी मौजूद है जो हमारे आसपास है लेकिन हमको नज़र नहीं आ रहा। उस मैटर को उन्होंने कहा इनविजिबल मैटर या डार्क मैटर। तो अब हमने उनको कहा कि जिस मैटर के बारे में आप कहते थे इट डजंट मैटर, यानी जो मैटर नज़र नहीं आता उसको भूल जाओ, अब इट डज मैटर, मतलब आप उसको अब कहते हैं कि नहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इस पर मज़ीद रिसर्च जारी है, सर्फ एक्सेल नहीं, सर्फ बोर्ड स्विमिंग वाला नहीं, स्टैनफोर्ड अंडरग्राउंड रिसर्च फैसिलिटी, कहाँ पे मौजूद है ये, साउथ डेकोटा स्टेट ऑफ USA लीड शहर में। अंडरग्राउंड 3 किलोमीटर लंबी लेबॉरेटरी है जो कि पहले सोने की कान थी, अमरीका की डीपेस्ट लॉन्गेस्ट गोल्ड माइन। अमरीका को बुरा भला कहने वालों अपने गिरेबानों में झांको, अमरीका वालों ने सोने की कान बंद कर दी,
एक इल्मी तहकीक के लिए आप अपने जेवर बेच के किताबें खरीद सकते हैं? नहीं खरीद सकते। हम तो, हमें तो कोई मुफ्त भी किताब दे तो हम कहेंगे दो दे दो, पंखा चलने के काम आएंगे क्योंकि लोड शेडिंग बहुत है। बहरहाल अब यहाँ रिसर्च जारी है और वो कोशिश कर रहे हैं किसी तरह ये इनविजिबल मैटर, ये डार्क मैटर नज़र आ जाए। 95% है। अब हम यही कहते हैं उनसे कि हम जो कह रहे थे कि एक मौजूद है मैटर, एक शख्सियत मौजूद है जो इस दुनिया के सारे काम को, निज़ाम को चला रही है, और ये जो कुछ आपको नज़र आ रहा है, नेटो फोर्स है या अमेरिकन पार्लियामेंट है या बुश है या ट्रंप है या प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर या गवर्नर या काउंसलर, ये कुछ नहीं है। ये ज़्यादा से ज़्यादा 5% दुनिया को चला रहे हैं, या जिसे कहते हैं इमाम, तो इनको हंसते मुस्कुराते देख रहे हैं कि तुम अपनी कोशिश कर लो, लेकिन अल्लाह मेरे ज़रिए जो कोशिश करवा रहा है वो जो है साबित रहेगी। वमा करूँ वमा कर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। तुम अपना मकर करो, मैं अपना मकर करता हूँ और मेरा मकर तुमसे बेहतर है। तो हम ये समझते हैं कि दुनिया का निज़ाम इमाम ज़माना और उनकी टीम चला रही है। कौन सी टीम चला रही है? इमाम ज़माना चीफ हेड, उसके बाद 4 अवतार, उसके बाद 40 अब्दाल, उसके बाद 70 नुजबा, उसके बाद 360 सालेहीन। ये टीम है इमाम ज़माने। हर इलाके में इमाम ज़माना का नुमाइंदा मौजूद है। हो सकता है इस क्लास में भी मौजूद हो, लेकिन वो कभी आपको बतलाएगा नहीं कि मैं इमाम का नुमाइंदा हूँ। जब कोई शख्स अदल, इंसाफ, नेकी के रास्ते पे गामजन हो जाता है तो लोग उसको सालेहीन में शामिल कर लेते हैं। जब सालेहीन बहुत ज़्यादा मुत्तकी परहेज़गार एफिशिएंट हो जाते हैं तो फिर उनको नुजबा बना दिया जाता है। फिर नुजबा के बाद जो है उनका अब्दाल की जो है वो जगह दे दी जाती है। तो ये इमाम ज़माना की टीम है, इनविजिबल टीम है, ये डार्क मैटर है जो लोगों के दिलों में ब्राइटनेस पैदा कर रही है, एक उम्मीद पैदा कर रही है कि तुम घबराओ नहीं। अभी आपने सुना कि 40 दिन अरीज़ा लिखो तो इमाम कहीं ना कहीं किसी न किसी ने आप तुम्हारी मदद करेंगे। तो जिस तरह डार्क मैटर 95% है और 95% एनर्जी अप्लाई कर रहा है, 95% ग्रेविटेशनल फोर्स को शेयर कर रहा है, तो हम ये समझते हैं इमाम ज़माना उनकी टीम इस पूरी दुनिया, इस पूरी कायनात के निज़ाम को 95% मोर देन 95% कंट्रोल कर रही है। वरना अब तक लोग हमको गाजर मूली की तरह चबा चुके होते। एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक सवाल जो इमाम ज़माना के हवाले से किया जाता है कि वो क्या अज़बाब हैं जिनकी वजह से इमाम को गैबत में जाना पड़ा। अब इस सवाल के बहुत सारे हिस्से हो सकते हैं। मतलब एक सवाल तो ये होता है, नाउज़ बिल्ला, क्या आपके इमाम इतने बुज़दिल हैं कि वो लोगों से, दुश्मनों से रूपोश हैं? नाउज़ बिल्ला, हम ये कहेंगे ये सवाल तो सबसे पहले, ये इतराज़ तो सबसे पहले रसूलल्लाह पे करना चाहिए कि रसूलल्लाह नाउज़ बिल्ला मिन ज़ालिक इतने बुज़दिल थे कि मक्के वालों से डर के मदीने की तरफ हिजरत कर गए, जो मूसा अलैहिस्सलाम मदाइन की तरफ गए, जो ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर उठा लिए गए, जो इलियास अलैहिस्सलाम जो गैबत में हैं, इदरीस अलैहिस्सलाम जो 20 साल गार में रूपोश रहे, तो ये सब क्या अल्लाह से, मतलब ये लोगों से, अपने दुश्मनों से डरा करते थे? इसका जवाब बहुत सीधा साधा। एक सवाल जो इस ज़मीन में मज़ीद शक दर्शक पूछा जाता है वो ये कि 12वें इमाम ही गैबत में क्यों गए, इससे पहले के इमाम गैबत में क्यों नहीं गए? तो पहली बात तो ये है कि पहले 12वें इमाम से पहले के हालात इतने ख़राब नहीं थे। हालात मुसलसल ख़राब हुए हैं और 12वें इमाम के ज़माने में पीक पर पहुंच गए। इतने पीक पर पहुंच गए कि इमाम ज़माना का वजूद ही उनको गवारा नहीं था, उनकी पैदाइश विलादत ही गवारा नहीं थी। आप देख लीजिए, इससे पहले जो 11 इमाम थे उनको वॉच लिस्ट पे रखा जाता था, उनको निगरानी में रखा जाता था, उन पे कैमरे नस्ब थे। जहाँ से कोई शहादत मिली, जहाँ कोई शक हुआ कि ये लोग जमा कर रहे हैं, उनको शहीद कर दिया जाता था। लेकिन चूंकि रिवायतों में 12वें इमाम का नाम मौजूद है कि 12वां आकर इनकलाब लाएगा और जुल्म व अदल को तब्दील करके दुनिया को अदल व इंसाफ से भर देगा, चुनांचा 11वें के बाद बिल्कुल रेड अलर्ट थे वो कि अब जो पैदा होगा हमें उसको कत्ल करना है। इसी वजह से हम देखते हैं कि इमाम की विलादत तक को गैबत में रखा गया है। तो ये इसका जवाब कि इमाम से पहले इतने हालात नहीं थे ख़राब। नंबर दो, 12वें इमाम ही का तस्करा है कि वो गैबत में जाएंगे, इसलिए वो इमाम जो इनकलाब लेकर आएंगे। चुनाचा उस वक्त के हुक्मरानों ने 12वें इमाम ही पे शुरू से जो है वो ज़िंदगी को तंग करने का सामान पैदा कर लिया था। एक सवाल इसी ज़मीन में ये पूछा जाता है कि अब क्या मसला है,
अब कौन से इतने हालात ख़राब हैं, बनो मुहैया बनो अब्बास के ज़माने में हालात ख़राब थे, लेकिन अब तो हालात सही हैं, अब इमाम जो है वो क्यों नहीं ज़हूर करते। देखिए ये आपकी खाम ख्याली है जो ये लोग कहते हैं कि अब हालात ख़राब नहीं हैं, अब भी हालात बहुत ख़राब हैं। अगर हम यहाँ एयर कंडीशन कमरों में बैठ कर, हम जो है यहाँ पर पीसफुल इन्वायरमेंट में बैठ कर पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं और जो है ज़िंदगी की ज़रूरियात से इस्तेफादा कर रहे हैं, आराम आसाइश में मुब्तला हैं, लेकिन तमाम लोगों के साथ ऐसा नहीं है। अगर आप दुनिया की ये ऊपर एक दायराना निगाह डालें तो दुनिया में जहाँ जहाँ इमाम के मानने वाले मौजूद हैं वहाँ पर उनके लिए अर्ज़ हयात तंग किया हुआ है। इराक मुझे देख लीजिए, शायद आधी सदी से ज़्यादा गुजर गई है लेकिन वहाँ पर हालात ठीक होने को नहीं आ रहे। ईरान इराक वॉर भी हो चुकी लेकिन उसके बावजूद भी अब भी दाइश का आइसिस का मसला वहाँ बरकरार है। आप यमन में देख लीजिए हौसी कबीले और दीगर अफराद के साथ क्या रहा है, आप सीरिया शाम में देख लीजिए वहाँ इमाम के मानने वालों के साथ क्या हो रहा है, आप बहरीन में देख लीजिए इमाम के मानने वालों के साथ क्या हो रहा है, आप लिबनान में देख लीजिए, खुद पाकिस्तान में देख लीजिए। चाहिए जाए कि शायद कुछ इस वक्त मामला ठंडा है लेकिन बहरहाल यहाँ पर भी कोई ये नहीं सकता कि मैं अलान अपने अकीदे का ऐलान कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है। आप सिर्फ इससे अंदाज़ा लगा लीजिए इस वक्त हालिया जो क्राउन प्रिंस है सऊदीया का मोहम्मद बिन नाइफ, जब कतर टीवी ने उससे इंटरव्यू लिया और ये कहा कि आप ईरान से मुतालिक दोस्ताना ताल्लुकात के बारे में क्या राय रखते हैं, उन्होंने कहा कि ये हो ही नहीं सकता कि हम किसी ऐसे मुल्क से दोस्ती का हाथ बढ़ाएं कि जहाँ के अवाम इमाम मेहदी इमाम मुंतज़िर का इंतज़ार कर रहे हैं और पूरी दुनिया पर गलबे के ख्वाब देख रहे हैं। देखिए कितना वाज़े ऐलान है हमारे दुश्मनों का कि इमाम ज़माना हमारे साथ है, दुश्मन के साथ नहीं है। उनको ये गवारा है कि हम किसी और के साथ दोस्ती कर लें, ये गवारा नहीं कि हम इमाम ज़माना का इंतज़ार करने वालों के साथ दोस्ती करें। एक दुरूद पढ़ दें मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब आइए इमाम ज़माना के हवाले से कि एक सवाल जो पूछा जाता है कि इमाम की गैबत कितनी किस्म की है या कितने अदवार पर जो है वो मुश्तमिल है। पहले तो इस सवाल को ले लेते हैं कि गैबत की कितनी अकसाम है। तो जहन में रखिए कि गैबत दो किस्म की है, गैबत शख्सी और गैबत शख्सियत, गैबत शख्स और गैबत शख्सियत। गैबत शख्स क्या है कि वो शख्स खुद आपकी नज़रों से ओझल हो जाए, यानी सातवें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की जो ज़िंदान में गैबत थी उसको हम कह सकते हैं गैबत शख्सियत, कि इमाम खुद जो है वो ज़िंदान में मौजूद थे, उनकी शख्सियत उन वो बज़ात खुद शख्स गायब थे। एक होता है गैबत शख्सियत, गैबत शख्सियत मौजूद है कि क्या मतलब ये है कि वो शख्स आपके सामने मौजूद है लेकिन उस शख्स की मारिफत आपको नहीं, इसलिए जो है आप उसको पहचान नहीं पा रहे। इसीलिए हमें मिलता है कि कई जगहों पर इमाम मौजूद थे, लोगों की मदद की और उनके जाने के बाद लोगों को पता चला। यानी एक शागिर्द है जो अपने उस्ताद की मारिफत नहीं रख पाता और उससे इस्तेफादा नहीं कर पाता, एक प्यासा है जो कुएं के पास मौजूद है लेकिन उसको नहीं मालूम कि ये कुआं है और उसके अंदर पानी है। तो बस गैबत शख्सियत और गैबत शख्सी दो किस्म की गैबत है। गैबत शख्सियत ज़्यादा अहम है कि इसमें शख्स तो मौजूद है लेकिन उसकी मारिफत ना होने के सबब हम उससे इस्तेफादा नहीं कर सकते। इसी ज़मन में एक सवाल जो इमाम के हवाले से इमाम के गैबत के अदवार के बारे में पूछा जाता है कि कब से शुरू हुई और कब तक रहेगी या अभी है या नहीं। तो गैबत इमाम की गैबत के अदवार के हवाले से अगर आप देखें तो इमाम की गैबत वो गैबत है कि जिसमें तमाम किस्म की गैबतें शामिल हैं। जैसे हम देखते हैं इदरीस अलैहि सलाम 20 साल गायब रहे, इलियास अलैहि सलाम अब तक गायब है, इसी तरह मूसा अलैहि सलाम की जो पैदाइश थी विलादत वो भी गैबत के ज़मरे में आती है। इमाम ज़माना की गैबत इन तमाम गैबतों का मजमूआ थी। मसलन उनकी विलादत भी गैबत में है कि जब विलादत का वक्त आया यानी 15 शाबान तो इमाम हसन अस्करी ने अपनी फुप्पी जो है हकीमा खातून को कहा कि आप आज रात यहाँ ठहरिएगा, मेरे यहाँ विलादत होने वाली है। तो उनकी फुप्पी ने कहा मुझे तो कोई आसार हमल नज़र नहीं आते। तो उन्होंने जवाब दिया इमाम हसन ने कि हमारे बारे में के आसार हमल बिल्कुल मूसा अलैहिस्सलाम
कि विलादत के आसार हमल की तरह हैं कि जो पोशीदा हैं। और बीबी हकीमा खातून कहती हैं मैं आधी रात तक इबादत करती रही, मैंने नमाज शब पढ़ी, मुझे उस वक्त भी आसार हमल नज़र नहीं आए, फिर मैंने देखा कि अचानक बीबी नरजिस खातून उठी, उन्होंने नमाज शब पढ़ी, दर्द ज़ा हुआ और फिर अचानक इमाम की विलादत हुई। इमाम की विलादत के बाद कहते हैं कि एक परिंदा उनको उठाकर आसमान पर ले गया, और फिर वो परिंदा कभी दिन में एक मरतबा, कभी हफ्ते में एक मरतबा, कभी 10 दिन में एक मरतबा, कभी 40 दिन में। ख़ुद बीबी हकीमा खातून कहती हैं कि मैं ख़ुद विलादत के वक्त मौजूद थी, लेकिन और उस घर में उसके बाद भी मौजूद रही कई दिन तक, लेकिन मैं कभी दिन में एक मरतबा, कभी हफ्ते में एक मरतबा, कभी 10 दिन में, कभी 40 दिन में एक मरतबा इमाम को देख पाती थी। अब मसला ये था कि इमाम अपने जानने वालों को किस तरह बतलाएँ कि मेरे यहाँ 12वें की विलादत हो चुकी है। अगर ऐलान करेंगे तो दुश्मन को पता चल जाएगा, अगर लोगों को दावत पे बुलाएंगे यानी हकीक़े पे तो भी लोगों को पता चल जाएगा। तो इमाम ने क्या तरीका अपनाया कि 10,000 रतल रोटी और इतना ही गोश्त अपने चाहने वालों में तकसीम करवाया, यानी घर घर जब लोगों को वो खाना पहुंचाया जाता तो लोग पूछते कि भाई किसके यहाँ से आया है, इमाम के पास से आया है, क्यों आया है, इमाम क्या विलादत हुई, अच्छा 12वें की इमामत हुई, विलादत हुई है, वो समझ जाते थे। 10,000 रतल यानी 1 रतल निसप किलो का होता है, यानी 5,000 किलो, 5,000 किलो में 1 किलो में जितनी भी रोटियां आती हैं आप देख लीजिएगा कितने हज़ारों लोगों को जो है वो खाना पहुंचा होगा, हज़ारों लोगों तक हकीक़े का जो है सामान फ्राहम हुआ होगा, उनको यकीन आ गया होगा 12वें की विलादत हो चुकी है। उसके बाद भी उनके बहुत सारे अजीज़ वक़ारिब ये कहा करते थे हमने तो कभी इमाम को देखा ही नहीं, यानी अक्सर आसमानों पर, अक्सर गैबत में घर वाले दीदार से आशना नहीं हो रहे अजीज़ वक़ारिब। तो कहते हैं कि जब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की शहादत हुई तो लोगों में ये शक पैदा हो गया कि अब इनकी नमाज जनाजा कौन पढ़ाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ नमाज जनाजा दूसरा नेक्स्ट इमाम पढ़ाता है। तो लोग इंतज़ार करने लगे, इस असना में इनके चचा जिनको जाफर कज़्ज़ाब कहा जाता है वो आगे बढ़े कि मैं इमाम हूँ और मैं ही नमाज जनाजा पढ़ाऊँगा। जैसे ही वो आगे बढ़े एकदम से हम देखते हैं कि इमाम जो एक 5 साल बच्चे की उम्र के थे और वो आए एकदम से अपने चचा का जो है वो कुर्ता जो खींच के कहते हैं कि आप इमाम नहीं मैं इमाम हूँ, और आगे चल के जो है वो नमाज़ पढ़ाते हैं और फिर नमाज़ पढ़ाने के फ़ौरन बाद गायब हो जाते हैं। इसके बाद इमाम की गैबत सुगरा शुरू होती है, गैबत सुगरा के जिसमें इमाम ने अपने ख़ास नाइबीन से ताल्लुक़ और मुलाकात का सिलसिला जारी रखा। ये 4 ख़ास नाइबीन जिनको नवाब अरबा कहा जाता है वो इमाम से मिलते थे, लोगों के सवालात इमाम को पहुंचाते थे, खुम्स खैरात ज़कात या तोहफे तहफ़ इमाम तक जो है वो पहुंचाने का ज़रिया बनते थे। उसमें जो सबसे पहले थे वो उस्मान बिन मोहम्मद थे, उसके बाद मोहम्मद बिन उस्मान, ये दोनों बाप बेटे इमाम के नायब रहे हैं। कहते हैं कि मोहम्मद बिन उस्मान के पास इमाम का ख़त आया बाकायदा, कब, जब इनके वालिद उस्मान बिन मोहम्मद का जो है वो इंतकाल हुआ। उन्होंने ये कहा कि तुम्हारे बाप ने बहुत सईदाना ज़िंदगी गुजारी और ये उसकी सआदत की जिसे कहते हैं कि वो शहादत है, सबूत है कि अल्लाह ने उनको तुम जैसा बेटा दिया। आप देखिए कि इमाम के अल्फाज क्या ही अल्फाज हैं, कितने ही खुशकिस्मत वो लोग हैं। शेख सदूक जो इमाम की दुआ से पैदा हुए, शेख सदूक जो इमाम की रिक्वेस्ट पे, उनके हुक्म पे जो है वो किताब लिख रहे हैं, मुकद्दस अर्दबेली से गिला कर रहे हैं कि तुम हमसे मिलते क्यों नहीं, उस्मान बिन मोहम्मद, मोहम्मद बिन उस्मान को बाकायदा कह रहे हैं कि तुम भी सही, तुम्हारा बाप भी सही, क्या ज़िंदगी तुम लोगों ने गुजारी है। तो हम जो ये कहते हैं कि हम इमाम के बराबर नहीं पहुँच सकते, यकीनन हम इमाम के बराबर नहीं पहुँच सकते, लेकिन जो गैर मासूम हैं, जो नवाब अरबा हैं, जो मुश्तहिदीन हैं जिनसे इमाम का राबदा रहा है, कम अज़ कम उनके बराबर तो यकीनन हम पहुँच सकते हैं, उसके लिए तो हमारे पास कोई रुकावट नहीं सिवाय एक नफ्स के। जब उस्मान बिन मोहम्मद और मोहम्मद बिन उस्मान का इंतकाल होता है यानी बाप और बेटे का, तो तीसरे जो नायब थे हुसैन बिन रूह, उनको जो है वो नायब बनाया जाता है। कहते हैं कि जाफर एक नामी एक शख्स था, इमाम का साहबी था और उसको बनना था। जब ही वो मोहम्मद बिन उस्मान के इंतकाल के बाद उनके सरहाने मौजूद थे और ये जो थे हुसैन बिन रूह ये जो है उनके पाइंदी थे, तो इमाम का ख़त आया, यानी उन्होंने ख़त पढ़ के सुनाया कि मेरे बाद जो नायब जो है हुसैन बिन रूह होंगे। तो फौरन हुसैन बिन रूह जो है उनके सरहाने आ जाते हैं, वो जाफ़र जो है उनके
पैंती आ जाते हैं बगैर किसी झिझक बगैर किसी गुस्से के, इसको कहते हैं इताद इमाम। और कहा यह जाता है कि हुसैन बिन रूह को इमाम ने इसलिए अपना नायब बनाया था, इसलिए बहुत अहम बात है आजकल के दौर के हिसाब से, इसलिए कि वो बगदाद के तमाम लोगों में काबिल कबूल शख्सियत थे और जिस मज़हब के लोग से मिलते थे वो मज़हब के लोग उनको अपना ही फ़िरके का एक फ़र्द समझते थे। तो हमें भी ऐसी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए कि जहाँ पे लोग हमें कम अज़ कम अपना दुश्मन ना समझें और अपने ही जैसा समझें कि ये हमारी तरह जो है दीनदारी की बातें करता है या हमारी तरह जो है वो ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करता है। इसके अलावा दूसरी बात, उनको इसरार इमामत की हिफाजत का मलका हासिल था, यानी तकिया, वो अपने अकायद को छुपाने में मलका रखते थे और कुव्वत बर्दाश्त रखते थे। इस वजह से उनको जो है वो जो है इमाम ने जो है नयाबत सौंपी। चौथे जो थे वो मोहम्मद अली बिन मोहम्मद समरी, जिनके बारे में कहा जाता है कि जब उनका आखिरी वक्त आया तो इमाम का एक ख़त आया और जिसमें उन्होंने कहा कि अब जो है तुम हरगिज़ जो है किसी को नायब नहीं बनाना, और यहाँ तक लिखा कि तुम जो है लोगों को कह दो कि हमारे बाद हमारी रिवायतों को बयान करने वाले उल्मा की तरफ रुजू करो जो दुनिया की लालच से जिनका दिल खाली हो। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखिए जब रसूल जा रहे थे तो उन्होंने अली को अपना वसी और इमाम बनाया और खुदा ने इतनी सख्ती से इसकी ताकीद की, वइल्लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता, कि अगर तुमने ऐसा ना किया तो रिसालत का कार्य अंजाम नहीं थी, इतना ज़रूरी था। इसी तरह जब इमाम गैबत में गए तो अपने पीछे नायबीन को बनाया, इसी तरह जब आखिरी नायब इस दुनिया से रुखसत हुआ तो इमाम के कहने पर किन को अपना नायब बनाया, उलमाए मुश्तहिदीन। ये याद रख लीजिए कि जो लोग ये कहते हैं कि अब हम ख़ुद कुरान पढ़ लेंगे, अब हम जो है ख़ुद किताबें पढ़ लेंगे, हम जो है ख़ुद मसाइल अख़ज़ कर लेंगे, अब तो इंटरनेट आ गया है अब उससे इस्तेफादा कर लेंगे, लेकिन ये जान लीजिए कि जहाँ पर इंटरनेट इल्म फैला रहा है वहाँ पर इंटरनेट गुमराही भी फैला रहा है। इंटरनेट पर कितने कुरान के ऐसे नुस्खे मौजूद हैं जिसमें तहरीफ शुदा कुरान मौजूद है, इसी तरह इंटरनेट में नहजुल बलागा मौजूद है जिसमें खुतबा शकशकिया गायब है। अभी आपने सुना होगा कि खुतबा शकशकिया को पढ़ने का हुक्म दिया गया इमाम ने और लोग इसको जो है वो ज़बानी याद करते हैं, ईरान में ताकीद की जाती है, नहजुल बलागा मौजूद है जिसमें खुतबा शकशकिया मौजूद नहीं है। तो खुदारा अपने आप को इंडिपेंडेंट नहीं समझिए, उल्मा मराजीन से बिल्कुल मुत्तसिल मुनसलिक रहिए, मरबूत रहिए, जहाँ कोई बात कोई इश्काल शुबा इबहाम पैदा होता है उनसे रुजू कीजिए। आखिरी सवाल जो लोगों के जहन में पैदा होता है वो ये पैदा होता है कि अगर इमाम गैबत में है तो इस गैबत का फ़ायदा क्या है। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद अली मोहम्मद देखिए पहली बात तो ये डार्क मैटर का हमने तज़किरा किया, इनविजिबल मैटर का, कि वो डार्क मैटर मौजूद नहीं है लेकिन फिर असर डाल रहा है, तो बस इमाम मौजूद नहीं है फिर भी असर डाल रहे हैं, ये काफ़ी है। इसके अलावा एक और साइंटिफिक तौजीह पेश की जाती है, वो ये है कि सूरज की जो शुआएं नज़र आती हैं जो रोशनी पैदा करती हैं वो तो अपनी जगह हैं लेकिन कुछ शुआओं को हम इंफ्रा रेड रेस कहते हैं, अल्ट्रा वायलेट रेस कहते हैं, वो तो नज़र नहीं आती लेकिन उनके बारे में कहा जाता है वो जो रोशनी देने वाली शुआएँ हैं उनसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि वो जरासीम को मारने के काम आती हैं, इंफ्रा रेड अल्ट्रा वायलेट रेस। तो जो शुआएँ नज़र नहीं आती वो ज़्यादा मुफीद है बनिस्बत उस शुआ के। रात को सूरज चला जाता है रोशनी नहीं होती लेकिन फिर भी ज़िंदगी तो होती है। नॉर्वे फिनलैंड कितने इलाके एस्किमोस और नॉर्थ पोल्स के जिसमें 6-6 महीने जो है सूरज नहीं निकलता, तो क्या वहाँ पर ज़िंदगी मफकूद है, ज़मीन हयात नहीं पाई जाती, वहाँ हयात पाई जाती है। तो सूरज मौजूद भी हो फिर भी कुछ किरणें ऐसी जो आपको नज़र नहीं आती इन्फ्रा रेड अल्ट्रा वायलेट रेज, लेकिन फिर भी जो है वो आपके लिए मुफीद है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि अगर इमाम गैबत में है, ये तो वो बात होगी कि जब इमाम गैबत में हो और आपसे मुलाकात ना करें और आप ये सवाल करें भाई इमाम नज़र नहीं आ रहे तो हमें फ़ायदा कैसे देंगे डार्क मैटर इंफ्रारेड और अल्ट्रा वायलेट रेज, और मिसाल ऐसी कि अगर सूरज बादल के पीछे चला जाए तो फिर भी फ़ायदा देता है, तो कैसे फ़ायदा देता है, कुछ ना कुछ तो रोशनी आती है। अब दूसरा जवाब इसकी जो है जहत ये है कि इमाम ऐसा नहीं है कि मुकम्मल तौर पर गैबत में 100% गैबत में है,
लादादाद वाक़ात ऐसे किताबों की किताबें लिखी जा चुकी हैं कि इमाम जो है वो गैबत से निकल कर आए और लोगों की मदद की और फिर गायब हो गए। इमाम से तवस्सुल किया, इमाम ने जो है फ़ौरन जवाब दिया और उसका फ़ायदा हुआ। बहुत सारे वाक़ात हैं और इसकी हमें तस्दीक खुद रसूलुल्लाह के ज़माने से हो जाती है कि बाज़ औक़ात चंद लम्हे की मुलाकात ने लोगों की ज़िंदगियों में इनकलाब बरपा पैदा कर दिया। तो ज़रूरी है कि 24 घंटे इमाम हमारे पास मौजूद हों तब हमारी ज़िंदगी में इनकलाब आए। इमाम हसन के पास वो जो शामी आया था जिसने गालम गलोच की थी और बुरा भला कहा था इमाम को, तो इमाम ने क्या कहा था कि क्या तेरे पास खाना नहीं है, तेरे पास जो है रिहाइश नहीं है, तेरे पास पैसा नहीं है, वो तमाम चीज़ें दी और इमाम से राज़ी खुशी होके गया। तो इमाम से मिले जो कनीज़ आई थी इमाम को बहकाने के लिए इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के ज़िंदान में, वो कनीज़ जो है सुब्बुहुल क़ुद्दूसुन कहते हुए जो है वो रवाना होती है। तो ऐसा नहीं है कि इमाम ज़माना जो है मुकम्मल तौर पर गायब है, वो मुलाकात करते हैं लेकिन अपने मखसूस लोगों से जो वाकई उनको दिल से पुकार रहे होते हैं। मतलब इसकी मिसाल दी जाती है, आपने देखा होगा कुतुब नुमा जो जिसके अंदर एक निडल होती है और वो निडल जो है नॉर्थ पोल साउथ पोल के हिसाब से अपने आप को सेट करती है। तो हम कहते हैं कि जो नॉर्थ पोल की जो निडल है वो सिरा है, वो ज़मीन के अंदर जो मौजूद मकनतीस है उसके नॉर्थ पोल से मुताबिकत रखता है, कॉरस्पॉन्ड करता है। और इसी तरह कुतुब नुमा की जो साउथ साइड की निडल है वो ज़मीन के अंदर मौजूद मकनतीस के साउथ पोल की तरफ मुताबिकत रखती है या कॉरस्पॉन्ड करती है। बिल्कुल इसी तरह हमारी मुलाकात इमाम से उसी वक्त होगी कि जब इमाम के अंदर मौजूद खसूसियात जुज़वी तौर पे हमारे अंदर आएंगी। मतलब इमाम गिरिया करते हैं करबला पे, हम गिरिया करें। मतलब इमाम जो है वो मज़लूम की मदद के लिए तैयार रहते हैं, हम भी तैयार रहें। इस तरह इमाम जो है वाजिबात की अदायगी मौनिमात से परहेज़ करते हैं, हम भी करें। तो जब ये चीज़ें हम कर लेंगे तो ख़ुद ब खुद हमारी तबीयत, हमारी रूह उस कुतुब नुमा की निडल की तरह हो जाएगी कि जो ज़मीन में मौजूद मकनतीस जो हज़ारों लाखों मील दूर है लेकिन फिर भी उसके नॉर्थ पोल और साउथ पोल से मुकम्मल तौर पर हम आहंगी और मुताबिकत रखती हैं। तो ये सबसे अहम वजह है कि हम अपने अंदर वो खसूसियात पैदा करें जो इमाम चाहते हैं। अगर वो खसूसियात पैदा हो गई तो खुद हमारी इमाम से मुलाकात हो जाएगी। अगर एक सिग्निफिकेंट नंबर काबिले कदर तादाद लोगों की ऐसी पैदा हो जाती है जिसमें ये खसूसियात मौजूद है, फिर इमाम को भी सब्र नहीं आएगा और वो फिर बेसब्री से इमाम ज़हूर करेंगे और फिर इंशाल्लाह उनके साथ हम तमाम जो है वो ज़हूर के लिए उनकी नुसरत करेंगे। दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये सवालात, ये इश्कालात और उनके जवाबात आपके सामने रखे गए। गैबत के ज़माने में सबसे अव्वलीन मकसद हमारा ये होना चाहिए कि इमाम की गैबत में मुकम्मल तौर पे यकीन रखें। इमाम से पहले जो लोग गैबत में गए उनको उनकी मिसालों को मद्देनज़र रखें, आयात रिवायात को मद्देनज़र रखें, कोई साइंसी अकली दलील हमारे सामने है उसको हम सामने रखें। और उसके बाद इमाम की गैबत से इस्तेफादा करने का बेहतरीन तरीका ये है कि आप अपनी तबीयत को इमाम की तबीयत से हम आहंग करें। इस ज़मीन में जितनी दुआएं मनकूल मज़कूर हैं किताबों में उनको पढ़ने की कोशिश कीजिए और उसकी मारिफत हासिल करने के लिए उनका तर्जुमा जो है सबसे पहले पढ़िए और समझिए कि वो दुआ हमसे क्या तलब करती है। आइए सब मिलके हम इमाम ज़माना की मारिफत के लिए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा अर्रिफ़नी नफ्सका फ़इन्नका इल्लम तो अर्रिफ़नी नफ्सका लम आरिफ़ नबीयका। ए अल्लाह मुझे अपने नफ्स की मारिफत अता फरमा, अगर मैंने अपने नफ्स की मारिफत हासिल नहीं की तो मैं तेरे नबी की मारिफत हासिल नहीं कर पाऊँगा। अल्लाहुम्मा अर्रिफ़नी नबीयका, ए अल्लाह मुझे अपने नबी की मारिफत हासिल करने की तौफीक अदा फरमा। फ़इन्नका इल्लम तो अर्रिफ़नी नबीयका, अगर मैंने तेरे नबी की मारिफत हासिल नहीं की लम आरिफ़ हुज्जतका, तो मैं तेरी हुज्जत की मारिफत नहीं हासिल कर पाऊँगा। अल्लाहुम्मा अर्रिफ़नी हुज्जतका, ए अल्लाह मुझे अपनी हुज्जत की मारिफत हासिल करने की तौफीक अदा फरमा। फ़इन्नका इल्लम तो अर्रिफ़नी हुज्जतका, अगर मैंने तेरी हुज्जत की मारिफत हासिल नहीं की जलल दो अन दीनी, मैं अपने दीन से गुमराह हो जाऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ पढ़ा और सुना उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा।
امام کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں ان کے انصار و عوام میں شامل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین. الجن يا صاحب السماء الجن.